अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये मेरे पास एक पावर बैंक है। ये वैसे फंक्शनल है, काम कर रहा है। प्रॉब्लम क्या है कि इसका जो यूएसबी कनेक्टर है वो डैमेज हो चुका है। यानी इसके अंदर जो प्लास्टिक का ग्रोमेट होता है, कॉन्टैक्ट है लेकिन ग्रोमेट इसका डैमेज हो चुका है, जिसकी वजह से यूएसबी चार्जिंग पोर्ट इसमें यूएसबी केबल नहीं लगेगी, तो ये यहाँ से पावर आउट नहीं करेगा। तो इसमें जो कुछ ब्रांड आते हैं वहाँ एक स्टिकर लगा होता है, उसके नीचे 2 स्क्रू होते हैं, उसको आपने खोलना होता है। इस साइड पे भी होते हैं और बाज़ इस तरह इस साइड पे भी होते हैं, लेकिन इसमें कोई स्टिकर नहीं है। ये टोटल पुश फिटिंग में है। कोई भी शार्प स्क्रू ड्राइवर या कोई इस तरह देखे नाइफ लेके थोड़ा सा इसको ऐसे प्रेस कर लीजिए और यहाँ से कोई भी स्क्रू ड्राइवर दे के इसको ऐसे कर लीजिए। और बाज़ बात ये इस तरह करने से भी खुल जाता है, लेकिन अक्सर औक़ात ये लॉक जो है वो ज़्यादा टाइट होते हैं तो नहीं खुलते। अभी ये थोड़ा थोड़ा इसने आपने स्पेस बना लिया, इसमें ये खुल गया है। यहाँ पर अगर देखेंगे तो इसकी 2 तारें ये लगी हुई हैं। पहले तो हम इसको पीसीबी से बैटरी से डिस्कनेक्ट कर लेंगे पीसीबी को, और फिर पीसीबी को हम रिमूव करेंगे। अभी इस जगह पर यहाँ पर ये इसने ग्लू लगाकर ये 2 स्क्रू इसके ऊपर पीसीबी के लिए लगे हुए हैं, तो इनको खोल लेते हैं हम। ये सिलिकॉन लगाकर इन्होंने इसको पैक किया हुआ है। ये हमारे दोनों स्क्रू निकल गए। अभी इसके कनेक्टर को खोल लेते हैं हम। अगर आपके पास हॉट एयर गन हो तो आप हॉट एयर गन से भी उतार सकते हैं। तो मैं अभी इसको आसानी की खातिर मैं काविया ही यूज़ करूँगा, ताकि अक्सर हमारे दोस्तों के पास हॉट एयर गन या डिसोल्डरिंग सक्कर नहीं होता, तो मैं इसी से इसको रिमूव करूँगा। हीट अप करेंगे और किसी भी नोकदार चीज़ से इसको इसके कॉन्टैक्ट को ऊपर उठा लेंगे। ये हमने इस तरीके से पहले पीसीबी से सेपरेट कर लेना है इसको। ये सारी पिनें जो है वो पीसीबी से सेपरेट कर लेंगे। मैं भी इसको पीसीबी माउंटिंग को भी, जो पीसीबी के साथ इसका कनेक्शन है, जो इसकी चेसिस फिटिंग है, उसको भी इसी तरह हीट अप करेंगे और एक साइड से ऐसे उठा लेंगे फ्रॉम द सेकंड साइड। मैं अभी डिसोल्डरिंग विक को यूज़ करते हुए इसका जितना भी फालतू पुराना सोल्डर है वह उतार लेता हूँ। आप डिसोल्डरिंग गन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको आज काविये की मदद से ही ये सारा रिप्लेस करना बता रहा हूँ। यहाँ पर ये मेरे पास एक और बोर्ड है जो कि एक पुराने पावर बैंक का था, उससे अभी मैं ये कनेक्टर रिमूव करूँगा। ये कनेक्टर थोड़ा सा इसका डिज़ाइन डिफरेंट है, लेकिन कोई बात नहीं, हम इसको इस्तेमाल करेंगे। यस, अभी हमने इसको रिमूव कर लिया है। ये कनेक्टर हमारा थोड़ा सा इस तरह का है, थ्रो होल पिन वाला है, तो इसकी ये पिनें हम सीधी कर लेंगे ताकि हम पीसीबी के टॉप साइड पे इसको कनेक्ट कर सकें।
because these are not being used, so I will remove them. अभी मैं इसको लगाने लगा हूँ, तो इसके जो ये वाले कॉलर है पीछे वाले, मैंने थोड़े से पीछे ट्विस्ट कर दिए हैं, जो कि माउंटिंग पैड जो है इसका थोड़ा सा पिछली साइड पे था, जो कि इसके अलाइन नहीं हो रहा था। अलाइन करने के लिए मैंने इसके ये जो कॉलर हैं इनको मैंने इसके साथ अलाइन कर लिया, ताकि ये पीसीबी के साथ सिक्योर हो सके। जब ये पीसीबी के साथ प्रॉपरली अलाइन हो जाएगा तो फिर हमें दिक्कत नहीं होगी। तो अभी ये सोल्डरिंग कर रहा हूँ। तो अभी ये अच्छे से फिक्स हो चुका है। यस, इट्स गुड, दिस इज़ गुड। अभी मैंने ये चारों कनेक्शन जो है ये यहाँ पर लगा दिए, तो हमारा कनेक्टर जो है वो प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुका है। अल्कोहल और सिगरेट, अभी मैंने इसको लगा दिया। अभी इसके कनेक्शन करते हैं। कनेक्शन करने के बाद फिर इसको चेक करते हैं कि क्या वाकई ये कनेक्टर जो है वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। Yes, that's good. If I remove it, अभी मैंने ये इसके स्क्रू लगा दिए। स्क्रू लगाने के बाद अभी इसका फाइनल चेक करते हैं। ये ऑफ हो गया। दोबारा कनेक्ट करते हैं तो ये चार्जिंग हो रही है। अभी ये बैटरी पैक चार्जिंग स्टार्ट कर दी है इसने। अभी ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो अभी इसको हम पैक करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर लीजिए। कोई सवाल हो तो कमेंट में लिखिए, अपनी राय का इजहार कीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको सलामत रखे, अपनी हिफाजत में रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।